दोस्तों नमस्कार, सुप्रभात। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों के हमारे YouTube चैनल आकाश हेल्थ केयर सेंटर में। और मैं हूं आप सबका दोस्त डॉक्टर JK सिंह। आज हम चर्चा करेंगे, आज का विषय है बेटामेथासोन टैबलेट, जिसका योग है बेटामेथासोन। और कई कंपनियां इसे जो है अलग अलग ब्रांड नेम से मार्केट में बेचती है। बेटामेथासोन टैबलेट एक स्टेरॉइड है जो शरीर के केमिकल्स मैसेंजर में उत्पादन को रोकता है, जिसके कारण सूजन और लाली, गंभीर एलर्जी, उभरी हुई बीमारियों के इलाज में किया जाता है। इसका उपयोग अति गंभीर एलर्जिक रोग एवं विकार, हे फीवर, खांसी, सर्दी, जुकाम, नज़ला, ज्वर, एलर्जी का अस्थमा, दामा, श्वास रोग, रूमेटॉइड अर्थराइटिस, कोलाजन डिजीज, रूमेटिक अर्थराइटिस, दमकसी, एलर्जी से होने वाले समस्त चर्म रोग, चर्म प्रदाह, चर्म शोथ, चर्म की सूजन, चर्म की कैंसर, सदमा, चर्म विकार, एक्जिमा, खाज खुजली, गुप्तांगों की खाज खुजली, ऑस्टियोआर्थराइटिस, अस्थि संधि शोथ, अमावत संधि शोथ, गठियावात, चकते, शीत पित्त, अर्टिकेरिया, एलर्जी के घाव, फोड़े, फुंसियाँ, एलर्जी से होने वाले नेत्र विकार, नेत्रभीषण, नेत्र की लाली, नाक की भीतरी शोथ, नाक की सूजन आदि के लिए अति उपयोगी और असरकारक औषधि है। मात्रा 0.5 mg से लेकर 5 मिलीग्राम प्रतिदिन सेवन करें। विवरण पत्र का अध्ययन करें। निर्धारित मात्रा से अधिक नहीं दें। सावधानी: गर्भावस्था, स्तनपान कराने की अवस्था, मधुमेह, क्षय, हार्पस सिम्प्लेक्स, जनेऊ, फंगल के संक्रमण, एक्यूट संक्रमण, ग्लूकोमा, पेप्टिक अल्सर, माइस्थेनिया ग्रेविस, उच्च रक्तचाप, हार्ट फेल होना, थ्रोम्बोइम्बोलिज्म, वृक्कों की अपर्याप्तता, मानसिक रोगों में कदापि प्रयोग नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अधिक जानकारी हेतु हमारे नंबर पर कॉल करें या हमसे मिलें। अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।